हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है हेमोप्टेसिस एंड हेमेटमेसिस। एक सेकेंड। हेमोप्टेसिस एंड हेमेटमेसिस दोनों ही वर्ड एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और हमेशा स्टूडेंट इन दोनों वर्ड को लेके कंफ्यूज रहते हैं। अगर ये ऑब्जेक्टिव में आते हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में रहते हैं, फिंदा ब्लेंस में आए तब भी कंफ्यूजन में रहते हैं, लेकिन दोनों ही वर्ड्स की मीनिंग डिफरेंट है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि ये दोनों वर्ड्स एक दूसरे से कैसे डिफरेंट हैं। ओके, जैसे कि मैंने आपको बताया, फर्स्ट वर्ड है हमारा हेमोप्टेसिस। हेमोप्टेसिस और दूसरा है हेमेटमेसिस। हेमोप्टेसिस का मतलब होता है जब कफिंग अप ऑफ ब्लड। कफिंग अप ऑफ ब्लड मतलब खांसी ऐसी जिसमें ब्लड आ रहा है, मतलब ब्लड वाली खांसी। खांसी के साथ जब ब्लड आता है तो उसको बोलते हैं हेमोप्टेसिस। और जब वोमिटिंग अप ऑफ ब्लड, जब वोमिटिंग जो है ब्लड वाली है, यानी वोमिटिंग जो हो रही है उसमें ब्लड प्रेजेंट है, तो इसका मतलब है वो हेमेप्टेमेसिस है। हिमो कफिंग अप ऑफ ब्लड मतलब खांसी जो हो रही है उसके अंदर ब्लड प्रेजेंट है, और हेमेटमेसिस वोमिटिंग जो हो रही है उसके अंदर ब्लड प्रेजेंट है। ओके, तो दोनों के अंदर ये डिफरेंस है। अच्छा, अब समझने वाली बात ये है कि अगर खांसी हो रही है उसमें ब्लड प्रेजेंट है, इसका मतलब खांसी का जो रिलेशन जो होता है वो किससे होता है? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी सिस्टम से होता है हमारा। ठीक है, जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम कहाँ से स्टार्ट होता है? नोज से लगाकर, फिर हमारा ट्रेकिया आता है, नेजल ट्रेकिया आता है, ब्रोंकस आते हैं, ठीक है, और एल्बुलस आते हैं। तो इसका मतलब जो हमारा रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है उसमें किसी भी तरह का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, इसके कारण हमारी जो खांसी है उसके अंदर क्या आ रहा है? ब्लड आ रहा है। तो फर्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, एक सेकेंड, सच एज सिस्टिक फाइब्रोसिस। कोई सिस्टिक फाइब्रोसिस हो गया है, ठीक है, निमोनिया हो गया है, ट्यूबरक्लोसिस हो गया है, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हो गई है, हार्ट से रिलेटेड कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ हो गई है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो गया है, या लंग्स कैंसर हो गया है। तो दीज आर द कॉज ऑफ हेमोप्टेसिस। हेमोप्टेसिस होने के ये कॉज हैं सारे, जिसके कारण पेशेंट को खांसी के साथ ब्लड आता है। ठीक है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जितने भी डिजीज़ वाले कोज होते हैं उसके कारण कफिंग, जो कफ जो पेशेंट करता है उसमें क्या आता है? ब्लड आता है। ठीक है, तो हेमोप्टेसिस का मतलब होता है कि कफिंग अप ऑफ ब्लड। अब आते हैं हम हेमेटमेसिस की तरफ। हेमेटमेसिस जैसे बताया मैंने कि जब वोमिटिंग आ रही है उसमें ब्लड प्रेजेंट है, तो इसका मतलब ये है कि जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल कुछ प्रॉब्लम है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जिसमें हमारा स्टमक इंक्लूड है, इंटेस्टाइन इंक्लूड है, उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ पेशेंट को प्रॉब्लम हो गई है। ठीक है, जैसे स्टमक कैंसर हो गया है, गैस्ट्राइटिस हो गया है, पेप्टिक अल्सर हो गया है पेशेंट को, लीवर फेलियर हो गया है। ठीक है, द कोज ऑफ NSAIDs, ठीक है, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स। ठीक है, जब किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो जाता है, उस इन्फ्लामेशन को स्टॉप करने के लिए NSAIDs पेशेंट को दी जाती हैं। ठीक है, उस वाली कंडीशन में भी हेमेप्टेमेसिस वाली प्रॉब्लम पेशेंट को देखने में आती है। पेशेंट अगर अल्कोहल कंज्यूम करता है, अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं, तो उस वाली कंडीशन में भी पेशेंट की जो वोमिटिंग होगी उसमें ब्लड प्रेजेंट होगा। ठीक है, क्योंकि स्टमक के अंदर ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है जो पेशेंट ज़्यादा अल्कोहल का ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो दीज आर द कोज ऑफ वोमिटिंग अप ऑफ ब्लड। ब्लड की वोमिटिंग होने के ये सारे कोज हैं और इसको हेमेप्टेमेसिस कहते हैं। ओके, जो हेमोप्टेमेसिस और हेमेप्टेसिस जो दोनों ही वर्ड्स में हमने अपनी कन्फ्यूज़न दूर कर ली है कि दोनों ही जो वर्ड्स होते हैं एक दूसरे से डिफरेंट हैं। जब पेशेंट को हेमोप्टेमेसिस होता है, ठीक है, तो उसमें जो कफ में जो ब्लड जो प्रेजेंट होता है वो फोमी रेड कलर का फोमी होगा। फोमी मतलब झागदार होगा। ठीक है, और ब्राइट रेड कलर होगा। जो रेड कलर जो होगा
ब्लड जो होता है नॉर्मली क्या होता है, रेड कलर का होता है, लेकिन इसमें ब्राइट रेड कलर होगा पेशेंट की जो कफिंग में जो ब्लड प्रेजेंट होगा। जो वोमिटिंग में ब्लड प्रेजेंट होगा हिमेप्टमेसिस की कंडीशन में, वो कॉफ़ी ग्राउंड होगा, और दूसरा क्या होगा, वो ब्राइट रेड, वो भी सेम ब्राइट रेड होगा लेकिन वो कॉफ़ी ग्राउंड्स होगा, और ये वाला जो होगा फोमी होगा। तो अपीयरेंस ऑफ ब्लड दोनों में डिफरेंस होंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं कि जब पेशेंट के कफिंग में ब्लड प्रेजेंट है तो उसका डायग्नोस कैसे करते हैं, और अगर पेशेंट के वोमिटिंग में ब्लड है तो उसका डायग्नोस कैसे करते हैं। ठीक है, तो फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे सबसे पहले पेशेंट का। ठीक, फिजिकल एग्जामिनेशन एज ए स्टूडेंट आप सबको पता होना चाहिए फिजिकल एग्जामिनेशन कैसे किया जाता है। ठीक है, टॉप टू बॉटम, हेड टू टोए तक पूरा पेशेंट को एग्जामिन किया जाता है। ठीक है, उसके बाद चेस्ट एक्सरे करेंगे पेशेंट का, क्योंकि ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से रिलेटेड कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। सीटी स्कैन करेंगे, चेस्ट का ही सीटी स्कैन करेंगे। ठीक है, और ब्रोंकोस्कोपी करेंगे। ब्रोंकोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसके थ्रू क्या करते हैं, स्कोपी करते हैं, अंदर एग्जामिन करते हैं ब्रोंकस को कि उसमें किस कारण से क्या रीज़न है जिसके कारण ब्लीडिंग हो रही है। ठीक है, इसमें भी सेम ऐसा ही करेंगे हिमेप्टमेसिस में। जब वोमिटिंग में ब्लड प्रेजेंट है, फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे पेशेंट का, पेशेंट की हिस्ट्री टेकिंग करेंगे। हिस्ट्री टेकिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कि पेशेंट बहुत ज़्यादा ड्रिंक करता हो, तो इसके कारण भी हिमेप्टमेसिस की कंडीशन देखने में आती है। ठीक है, इसोफिजो गैस्ट्रोडिडनोस्कोपी, इसमें इसोफिगस जो होता है, ठीक है, और गैस्ट्रो जो होता है, ठीक है, गैस हमारा जो स्टमक होता है, और साथ साथ में डिडिनम जो होता है। ठीक, तीनों की क्या करेंगे, स्कोपी करेंगे। ठीक है, तो हमारा एलिमेंट्री कैनाल है और साथ साथ में हमारा स्टमक है, ड्यूडिनम है, उसका पूरा क्या करेंगे, ब्रोंकोस्कोप से नहीं, इसका एंडोस्कोपी करके पेशेंट को एग्जामिन करेंगे इंटरनली। एंडोस्कोपी करके जो डॉक्टर्स होते हैं कि किस कारण से पेशेंट की वोमिटिंग में क्या आ रहा है, ब्लड आ रहा है। ठीक है, तो ये डायग्नोस करने का प्रोसीजर है। ठीक है, अच्छा, अब इसका ट्रीटमेंट क्या है। एज अ नर्सिंग स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो ब्लड वेसल्स एम्बलाइजेशन करते हैं। ठीक है, ब्लड जो वेसल्स होती हैं उनमें एम्बलाइजेशन कर देते हैं। ठीक है, स्टेरॉइड्स के थ्रू ट्रीटमेंट करते हैं और एंटीबायोटिक के थ्रू ट्रीटमेंट करते हैं। हिमेप्टमेसिस में क्या करेंगे, हिमेप्टमेसिस में इंजेक्शन स्क्लेरोथेरेपी करते हैं। ठीक है, इसमें जो मेनली इसमें जो वेरिकोज जो वेन हो जाती हैं, जो लेग्स वगैरह में देखने में आता है, जो लंबे टाइम तक हार्ड वर्किंग करते हैं और बहुत लंबे टाइम तक खड़े रहते हैं, तो उनको वेरिकोज वेन हो जाती है। तो वेरिकोज वेन को ठीक करने के लिए एक स्क्लेरोथेरेपी की जाती है। ठीक है, तो इसमें स्क्लेरोथेरेपी भी यूज़ की जाती है, साथ साथ में एंडोस्कोपिक बैंड लाइगेशन भी किया जाता है। ठीक है, एंडोस्कोपिंग कर रहे हैं, जो एंडोस्कोपी जैसे मैंने बताया है कि इसोफिगस की एंडोस्कोपी करते हैं, गैस्ट्रो की, ड्यूडिनम की, तीनों चीज़ों को देखते हैं एंडोस्कोप के थ्रू। अगर किसी भी कारण से कहीं पर भी ये लगता है कि इस वाले एरिए में या कहीं पर कुछ अल्सर बना हुआ है, तो उसमें लाइगेशन कर देते हैं। लाइगेशन कुछ बेंडिंग कर देते हैं एंडोस्कोप के थ्रू, ताकि वहाँ से ब्लीडिंग क्या हो सके, बंद हो सके। तो इसके लिए पेशेंट के रिलेटिव को ये समझाया जाता है कि आपके पेशेंट को इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है, खाने की नली में ब्लीडिंग हो रही है, तो इस वाले नली के अंदर हमें कुछ ना कुछ, जहाँ पे ब्लीडिंग हो रही है, जिस एरिया से ब्लीडिंग हो रही है, उस वाले एरिया में छल्ले डालने होंगे, मतलब वहाँ पे बंद लगाना होगा, ताकि उस एरिया से ब्लीडिंग होना बंद हो सके। ओके, आई होप अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हिमेप्टमेसिस और हिमोप्टेसिस दोनों ही वर्ड एक दूसरे से डिफरेंट हैं, और दोनों ही वर्ड की मीनिंग आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई हो। अच्छा, ओके, अगर आपको स्टूडेंट ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।